हेलो दोस्तों, मैं आपका होस्ट एंड दोस्त सुनील कुमार। दोस्तों, मैं अपने यूट्यूब चैनल आज टेक्नो में आप सभी का स्वागत करता हूं। आप लोग कैसे हैं दोस्तों? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। हाँ दोस्तों, आज का टॉपिक रहेगा हम लोगों का फेस प्लेट एंड लेथ मिनरल। ठीक है दोस्तों, आज इसके विषय में जितने भी क्वेश्चन बनेंगे सब उसको क्लियर कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, जो फेस प्लेट होता है कैसा डिवाइस है? फेस प्लेट कैसा डिवाइस है? तो ये होल्डिंग डिवाइस है। ये किस प्रकार का डिवाइस है? ये एक प्रकार का होल्डिंग डिवाइस है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों। जो फेस प्लेट होता है वो किस मटेरियल का बना होता है? ठीक है दोस्तों, तो आपका कास्ट आयरन। किसका बना होता है दोस्तों? कास्ट आयरन का। ठीक है दोस्तों, फेस प्लेट को कहाँ फिट करते हैं? अगला क्वेश्चन, फेस प्लेट को कहाँ फिट करते हैं? तो लेथ चक के स्थान पर। लेथ चक के स्थान पर। जी हाँ दोस्तों, इसको लेथ चक के स्थान पर मेन स्पिंडल पर फिट किया जाता है। ठीक है दोस्तों, इसके साथ डार्क कैरियर सब भी यूज़ किया जाता है जाप को पकड़ने के लिए। ठीक है दोस्तों, जैसे कि अभी हमने बताया कि जो फेस प्लेट होता है कैसा डिवाइस है? तो होल्डिंग डिवाइस है। इसका मतलब ये जाप को पकड़ता है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। फेस प्लेट में कैसा स्लॉट कटा होता है? जी हाँ दोस्तों, काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। फेस प्लेट में कैसा स्लॉट कटा होता है? तो आयताकार या टी स्लॉट। ठीक है दोस्तों, कैसा स्लॉट कटा होता है? आयताकार या टी स्लॉट कटा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, फेस प्लेट के द्वारा किस आकार के जाप को पकड़ा जाता है? फेस प्लेट के द्वारा किस आकार के जाप को पकड़ा जाता है? तो आंसर होगा अनियमित आकार के जाप को। अनियमित आकार के जाप को पकड़ा जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेस प्लेट का आकार कैसा होता है? जी हाँ दोस्तों, जो फेस प्लेट होता है वो वृत्ताकार होता है। वृत्ताकार, जिसके फेस पर आयताकार स्लॉट या टी स्लॉट कटा होता है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। जो लेथ मिनरल होता है वो कैसा डिवाइस है? जी हाँ दोस्तों, लेथ मिनरल कैसा डिवाइस है? ये होल्डिंग डिवाइस है। होल्डिंग डिवाइस है। जी दोस्तों, लेथ मिनरल भी आपका होल्डिंग डिवाइस है। ठीक है दोस्तों, लेथ मिनरल को और किस नाम से जाना जाता है? तो इसको बोलते हैं लेथ आर्बर। ठीक है दोस्तों, इसको लेथ आर्बर के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जानते हैं दोस्तों? लेथ आर्बर के नाम से। अगला क्वेश्चन दोस्तों, लेथ मिनरल किस धातु का बना होता है? तो हाई कार्बन स्टील। ठीक है दोस्तों, हाई कार्बन स्टील का बना होता है ये। लेथ मिनरल किस धातु का बना होता है? तो हाई कार्बन स्टील का। ठीक है दोस्तों, लेथ मिनरल द्वारा कैसा जाप पकड़ा जाता है? लेथ मिनरल द्वारा कैसा जाप पकड़ा जाता है? तो हॉलो
जाप। जी दोस्तों, इसके द्वारा खोखला जाप को पकड़ा जाता है। कैसे जाप को? खोखले जाप को पकड़ा जाता है। जो लेथ मैंडल होता है दोस्तों, ये जो शाफ्ट की तरह होता है, ठीक है, ये शाफ्ट जैसा होता है। इसके दोनों सिरों पर हल्का स्टेपर टाइप होता है और स्लॉट कटा होता है, ठीक है दोस्तों, ताकि इसको लेथ सेंटर को भी सपोर्ट किया जा सके। ठीक है, आगे चलते हैं दोस्तों। लेथ मैंडल के दोनों सिरों पर स्लॉट क्यों कटा होता है? लेथ मैंडल के दोनों सिरों पर स्लॉट क्यों कटा होता है? तो इसका आंसर होगा ताकि सेंटर के बीच जाप को सेंटर के बीच मैंडल को होल्ड किया जा सके, मैंडल को सपोर्ट किया जा सके। ठीक है दोस्तों, जो लेथ मैंडल होता है, उसके दोनों सिरों पर स्लॉट क्यों कटा होता है? तो ताकि सेंटर के बीच हम लेथ सेंटर आते हैं दोस्तों, उसके बीच हम लेथ मैंडल को सपोर्ट कर सकें। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है दोस्त, लेथ मैंडल पर टेपर कितना रखा जाता है? लेथ मैंडल पर टेपर कितना रखा जाता है? तो 0.004 इंच से 0.006 इंच तक रखा जाता है। ठीक है दोस्तों, लेथ मैंडल पर टेपर कितना रखा जाता है? 0.004 इंच से 0.006 इंच तक रखा जाता है। लास्ट क्वेश्चन दोस्तों आज का, जो लेथ मैंडल होता है उसका टेपर रेशियो कितना होता है? लेथ मैंडल का टेपर रेशियो कितना होता है? तो 1/2000। ठीक है दोस्तों, कितना होता है? 1/2000 इसका टेपर रेशियो होता है लेथ मैंडल का। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों, वीडियो देखने के बाद आप लोग लाइक, सब्सक्राइब एंड बेल आइकन ज़रूर दबा दिया करिए दोस्तों, और इसका नोट्स बनाते चलिए दोस्तों, अच्छे से तैयार करते चलिए। जितने भी क्वेश्चन होंगे दोस्तों हम प्रोवाइड करा देंगे, जिससे आपका बेसिक चीज़ तैयार रहेगा दोस्तों, आपको कोई भी एग्ज़ाम में नहीं रोक सकता है, ये मैं बता दे रहा हूँ। और बेसिक से लेकर डिप्ली तक जो भी क्वेश्चन बनते हैं हम आपको प्रोवाइड कराते रहते हैं दोस्तों, इसलिए आपसे ये निवेदन है कि आप लोग अच्छे से नोट्स बनाकर पढ़ाई करते चलिए। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों लाइक, शेयर, कमेंट जरूर किए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।